Hello everyone, this is S.D. Parmar from DCC Deep Coaching Class, The World of Biology, and today I am in front of you with Class 10 Biology, Chapter Number 6, and we will talk about life processes. So first of all, life processes, here whatever we are talking that is about life means definitely we are talking about the living organisms, and living organisms exhibit so many events during their lifetime. Actually, life itself is an event only, throughout which so many different kind of events we people follow, all the living organisms follow. And we know that on the earth right now so many different kind of living organisms are there. Like if we talk about, if you people will go out of your door, out of your room or khidki se dekhoge aap, most probably two higher organisms we see. And at this level, I think so you people would be having idea about two organisms only, plant and animal. But actually there are so many different organisms who are living on the earth. Like might be in class 9, you people were having one chapter, plant kingdom and animal kingdom. And in that chapter, you people had learned about different kind of classification system. Whittaker has given us 5 classes. Means those organisms who are existing on earth right now. And all these organisms, those 5 organisms are fungi, bacteria, protista, plants and animal. All these 5 kind of organisms are having number of life processes during their lifespan. And rather than these 5 organisms, 5 kingdom, we are also having one another organism about whom we should know, about whom biology gives us so many contradictory ideas, viruses. Means about whom everybody is yet confused whether we should keep it in the living organisms or non-living organism. But rather than doing all these things, right now what we people need to concentrate, this is life processes, means how living organism exhibit so many different kind of processes during their lifetime. So let us start with life processes. As I told you that this is life mane living organism. If we are talking about anything about life, so definitely we need to first discuss about living organism, means those who are living. क्योंकि नॉन लिविंग थिंग्स में तो ये चीज़ें होनी ही नहीं वाली है. इन अर्लियर स्टैंडर्ड आप लोग जब छोटे थे, आप लोग पढ़ते थे द डिफरेंस बिटवीन लिविंग ऑर्गेनिजम्स एंड नॉन लिविंग ऑर्गेनिजम, या तो लिविंग थिंग्स एंड नॉन लिविंग थिंग्स. सो एवरीथिंग व्हाट वी आर टॉकिंग दैट इज़ अबाउट लिविंग ऑर्गेनिज्म. लिविंग ऑर्गेनिज्म व्हाट 5 ऑर्गेनिज्म आई टोल्ड यू दैट बैक्टीरिया, देन प्रोटिस्टा, fungi, plants and animals. All these organisms are in a form of one body. We are one body. Okay, so living organism is in form of body, and this body is made up of बॉडी itself. हम लोग उसको एक सिस्टम भी बोल सकते हैं जिसके अंदर अपने अंदर बहुत सारे सिस्टम्स हैं, या तो हम ऐसा भी कंसिडर कर सकते हैं कि बॉडी इज़ अ कॉम्बिनेशन ऑफ नंबर ऑफ सिस्टम. तो मैं ऐसे लेती हूँ, बॉडी इज़ अ कॉम्बिनेशन ऑफ सो मैनी सिस्टम्स के. और ये जो सिस्टम्स है, इन दिस सिस्टम्स वी पीपल आर लर्निंग सो मैनी डिफरेंट काइंड ऑफ प्रोसेसेस. ओके, सो सिस्टम, नाउ विच काइंड ऑफ सिस्टम्स आर देयर, इसको थोड़ा अभी साइड में रखते हैं. दिस ऑल सिस्टम्स आर मेड अप ऑफ सो मैनी ऑर्गन्स, एंड ऑर्गन्स आर मेड अप ऑफ नंबर ऑफ टिश्यूज, एंड टिश्यूज आर मेड अप ऑफ सेल. नाउ सेल इज़ अ स्ट्रक्चरल एंड फंक्शनल यूनिट ऑफ लाइफ, मतलब कि बेसिक यूनिट ऑफ लाइफ है. पर अगर देखा जाए तो सच में सेल वो चीज़ है जो हमारा सबसे छोटा कंपोनेंट है. हमारा जो पूरा ये जो लाइफ सिस्टम है, जो बॉडी है, उसका सबसे छोटा कंपोनेंट वो है सेल. बट एक्चुअली अगर देखा जाए तो दिस सेल इज़ ऑल्सो मेड अप ऑफ समथिंग एल्स, वो भी किसी चीज़ से बना है. नाउ वॉट इज़ दिस थिंग? सो द सेल, सपोज द सेल, हमें पता है द सेल इज़ मेड अप ऑफ सो मैनी मोलिक्यूल्स. लाइक हमारे कॉम्पोजिशन में प्रोटीन्स भी है, कार्बोहाइड्रेट्स भी है,
like if we talk about plant, so plants are having cell wall which is made up of carbohydrate, माने cellulose से बना है. protein जैसे हमारे hair है, आँखों के अंदर जो islands protein है, in our blood hemoglobin, these all are protein. मतलब हमारे composition में बहुत सारे molecule है, organic matter है. so these organic matters are, these are organic matters, they are made up of inorganic compounds. ये और ये जो inorganic compound है, they are non-living things. how? जैसे कि suppose we take one example, if we take one example of glucose. Now, glucose is a photosynthetic product which is produced by plant as per their energy completion process by which they produce their own food themselves only, and that is why we call them autotrophic. जो पूरा process है जिसको हमने नाम दिया है photosynthesis. तो suppose ऐसा हम लोग consider करते हैं, एक organic matter लेते हैं glucose, and a chemical formula of glucose we know, that is C6H12O6, and this glucose is broken down. तो सारे component जिससे वो बना है, जब भी हम किसी चीज़ को तोड़ेंगे, when we will break down the thing, वो जिस रॉ मटेरियल से बना है वो सारे रॉ मटेरियल टूटेंगे. तो ग्लूकोज हैज़ बीन ब्रोकन डाउन इन CHO, एंड मीन्स द एलिमेंटल फॉर्म ऑफ दैट इनऑर्गेनिक कंपाउंड्स और मोलिक्यूल्स जिससे वो बना है. तो अभी कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन वो तो फ्रीली एटमोसफियर में रहते हैं, एंड वी नो दैट दे आर नॉन लिविंग थिंग्स. तो हुआ ना कि कोई भी लिविंग ऑर्गेनिज्म है, इट इज़ डिपेंडेंट ऑन नॉन लिविंग थिंग्स फॉर द कॉम्पोजिशन. या तो हम ऐसा भी बोल सकते हैं इनडायरेक्टली कि हम लोग जो है वो नॉन लिविंग थिंग्स से बने हुए हैं. ओके, सो ये तो बात हो गई हमारे चैप्टर की, जो सिस्टम की हमें पढ़नी है कि हाउ मैन विच काइंड ऑफ कंस्ट्रक्शन इज देयर फॉर द कॉम्पोजिशन ऑफ वन living body in whom this all processes are going on. okay, so this much was about the construction of our body. now in our body the systems जिसमें हमें ये processes पढ़नी है, so which kind of system we need to learn वो देखते हैं हम. so let us talk about the processes which we have to study in this chapter. like whenever we need to study our system, our body, so always start from the top of your body. so suppose this portion, the brain is here, that means the nervous system who is giving us commands for each and every event, for each and every process, the expressions and everything. then after this comes means the respirations. now here is the problem, breathing and respiration, these two things are very much far things. सिर्फ oxygen को लेना, inhale करना, that is breathing only, that is not respiration. how we are using that content of oxygen in production of energy currency ATP, that process is respiration. that is actually our second topic. first topic what we need to learn in this chapter, that is the nutrition. so when respiration I will explain you in detail, you people will have more idea about the difference between breathing and respiration. okay, so first the system, it is the, वैसे तो नर्वस सिस्टम है पर मैं यहाँ आपको इजी बनाने के लिए पहले डाइजेशन से स्टार्ट करूँगी, क्योंकि सिलेबस में आपका नर्वस सिस्टम वाला चैप्टर बहुत पीछे है, देन आफ्टर यू विल बी कंफ्यूज्ड. डाइजेशन, देन रेस्पिरेशन, नाउ देन कम्स हार्ट. हार्ट हमारी बॉडी में थोड़े कैविटी में स्लाइडली लेफ्ट साइड पर होता है, एक्चुअली इट इज़ बिटवीन टू लंग्स बट स्लाइडली लेफ्ट साइड इन अवर थोरैक कैविटी. सो दिस हार्ट, हार्ट में ना आपको ये दो एरो याद रखनी है, दिस डाउन एरो. तो देखिए अल्फ़ाबेट में ए बनता है ऐसे डाउन एरो, और वी बनता है ऐसे अप एरोस. ओके, और ये है हमारा हार्ट. हाँ, मैं एकदम रफ डायग्राम बना रही हूँ. वैसे तो हार्ट को आप ऐसे कंसिडर करते हैं, सच में हार्ट ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है, बहुत डरावना डायग्राम है. तो ए है, ए से याद रखने हैं आर्टरीज, और वी, वी फॉर वेन्स. सो देखिए ये डाउन एरो जा रहा है ना, मीन आर्टरीज आर रिस्पॉन्सिबल फॉर द सर्कुलेशन ऑफ ब्लड.
फ्रॉम हार्ट टू ऑल ऑर्गन, हार्ट में से सारे ऑर्गन, मतलब हार्ट ऊपर है और सारे ऑर्गन में पूरा रेस्पिरेशन लेके जाना है नीचे की तरफ, ऑक्सीजनेटेड ब्लड, ओके, और फिर उसका वापस फिल्टरेशन करना है, डी ऑक्सीजनेटेड ब्लड को वापस बैकफ्लो देना है हार्ट में फॉर फिल्टरेशन, तो दैट इज़ डन बाई वेंस। तो ऐसे याद रखना है, तो ये जो पूरा सिस्टम है ना, दैट इज़ कॉल्ड सर्क्यूलेटरी सिस्टम। सो आवर थर्ड प्रोसेस इज सर्क्यूलेशन। सेम एज वी आर ऑल्सो स्टडिंग अबाउट प्लांट्स, सो इन प्लांट बॉडी हैपन्स ट्रांसपोर्टेशन, वी विल लर्न अबाउट ट्रांसपोर्टेशन, ओके। देन आफ्टर, अभी आपकी बुक में ये दिया है प्लांट्स के लिए ट्रांसपोर्टेशन इन प्लांट्स ऐसा लिखा है, एंड आवर चैप्टर इज सर्क्यूलेशन ऑफ ब्लड, सो बोथ द थिंग्स आर मूविंग इन द बॉडी। प्लांट में भी मूवमेंट हो रहा है मिनरल्स, न्यूट्रिशन और ऑक्सीजन का, हमारी बॉडी में भी मूवमेंट हो रहा है, तो फिर दोनों को अलग अलग नाम क्यों दिए हैं, एक को ट्रांसपोर्टेशन दिया और हमको सर्कुलेशन दिया, ऐसा क्यों? तो इसका भी एक रीज़न है, वो भी हम डिटेल में जाएंगे, बट पहले हम लोग इसके ऊपर कंसंट्रेट करते हैं। वन बाय वन जो टॉपिक हम लोग लेंगे अबाउट दैट डेफिनेशन से लेके एंड तक हमको पढ़ना है, ओके। द नेक्स्ट सिस्टम इज, जस्ट अ मिनट, देन कम्स मूवमेंट, वी हैव द लोकोमोटरी ऑर्गन्स बाय विच वी मूव, सो लोकोमोशन एंड मूवमेंट, दैट इज ऑल्सो वन प्रोसेस ऑफ अवर लाइफ। देन वॉट एवर द फूड वी हैव टेकन आफ्टर असिमिलेशन, मीन्स absorption of the required nutrients in our body, whatever the waste products that we throw out from our body via elimination, and that process is called excretion. Then after, all the living organisms are having one specific phenomenon, तो नहीं बोलेंगे प्रोसेस ही बोलेंगे, वन स्पेसिफिक प्रोसेस बाय विच इट विल प्रोड्यूस द सेम इंडिविजुअल एज पर हिम। वैसे 100% तो सेम नहीं होता है, सम वेरिएशंस आर ऑल्सो देयर, मतलब कि ऑफस्प्रिंग, प्रोजेनी या तो बेबीज, माने हर एक इंडिविजुअल जो है वो अपने बेबी को प्रोड्यूस करता है, डिलीवर करता है, सो दिस प्रोसेस कंटिन्यूएशन ऑफ जनरेशन, दैट इज कॉल्ड रिप्रोडक्शन। There is a one process who is making these all processes to work in a parallel manner simultaneously together only in one system, only one body only, और पूरा control और coordination के साथ, माने कि हमारा nervous system की control and coordination system, who is giving us the command, okay? So these many systems we need to learn in this chapter. ये फर्स्ट क्वेश्चन भी हमने इधर सॉल्व किया, इट कुड बी आस्क्ड यू इन एट वन मार्क और टू मार्क, दैट विच काइंड ऑफ प्रोसेसेस आर देयर इन लिविंग ऑर्गेनिजम्स बॉडी, सो दिस ऑल प्रोसेसेस इन वेरी शॉर्ट यू पीपल विल हैव टू डिस्क्राइब इट, ओके। सो फर्स्ट वी विल स्टार्ट विद डाइजेस्टिव प्रोसेस, डाइजेशन मतलब फूड को डाइजेस्ट करना। नाउ हियर ऑल्सो वन कन्फ्यूजन, यू शुड बी वेरी मच क्लियर विद दिस, खाना खा लेना ही एनर्जी प्रोड्यूस करने के लिए पूरा रिक्वायर्ड प्रोसेस नहीं है। टू ईट फूड इज नॉट इनफ फॉर प्रोडक्शन ऑफ एनर्जी, हम जो भी कंपोनेंट लेते हैं हमारे फूड में उसका कन्वर्जन होता है इंटू द स्मॉलर और सिंपलर फॉर्म, दैट इज कॉल्ड डाइजेशन। नाउ आफ्टर डाइजेशन एब्जॉर्प्शन असिमिलेशन हैपन्स वाया विच द एनर्जी करेंसी ATP गेट प्रोड्यूस्ड, और ये प्रोडक्शन के लिए कुछ मेटाबॉलिक पाथवेज है विच हैपन्स इन अवर बॉडी, जिसमें हमें यूज़ करना पड़ता है O2 विच वी हैव इनहेल्ड, सो इनसाइड ऑफ द सेल यूजिंग O2 टू प्रोड्यूस एनर्जी करेंसी ATP, दैट प्रोसेस इज कॉल्ड सेल्युलर रेस्पिरेशन, ओके। सो आफ्टर डाइजेशन वी विल कम्प्लीट द रेस्पिरेशन, क्योंकि यहाँ पर हमने खाना खाया उसको सिंपल फॉर्म में कन्वर्ट कर दिया, अभी उस सिंपल फॉर्म में जो मैंने बताया था ना, ऑर्गेनिक मैटर कन्वर्टिंग इंटू इनऑर्गेनिक, मतलब कि उसके सिंपलर फॉर्म में कन्वर्ट होता है, सो दिस ऑर्गेनिक मैटर हैज़ बीन कन्वर्टेड इंटू द सिंपलर फॉर्म, अभी उसको सिंपल फॉर्म में हमने कन्वर्ट क्यों किया, फॉर द रीज़न टू प्रोड्यूस ATP, तो ये हम लोग जो रेस्पिरेशन करते हैं सेल्युलर रेस्पिरेशन वाया विच वी कैन प्रोड्यूस ATP द एनर्जी करेंसी ऑफ अवर बॉडी,
तो ये काम है रेस्पिरेशन. सो फर्स्ट वी विल कंटिन्यू विद द डाइजेशन. ओके, डाइजेशन माने अपटेक ऑफ फूड एंड देन आफ्टर कन्वर्जन ऑफ दैट फूड प्रोडक्ट मैक्रोमोलिक्यूल इनटू सिंपलर फॉर्म. जस्ट अ मिनट. सो इन लाइफ प्रोसेसेस फर्स्ट प्रोसेस आई एम स्टार्टिंग दैट इज डाइजेशन और वी कैन ऑल्सो से डाइजेस्टिव सिस्टम. इन डाइजेस्टिव सिस्टम फर्स्ट थिंग वी विल consider that is the mode of nutrition or types of nutrition. So two type of mode of nutrition are there as per two main broad categories of organism present on earth, means autotrophic nutrition and heterotrophic nutrition. Autotrophic nutrition is definitely only green plants. प्लांट्स तो सारे ग्रीन ही होते हैं, नो डाउट, बट देर आर ऑल्सो सम माइक्रो ऑर्गेनिज्म हु आर हैविंग द ग्रीन पिगमेंट क्लोरोफिल वाया विच दे कैन ऑल्सो फोटोसिंथेसाइज एंड दैट इज वाई दे आर ऑल्सो हैविंग ऑटोट्रॉपिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन और वी कैन से दैट दे ऑल आर सेल्फ नरिश. ऑल द ऑर्गेनिजम्स हु आर हैविंग क्लोरोप्लास्ट और ग्रीन पिगमेंट क्लोरोफिल वाया विच दे आर हैविंग एबिलिटी टू एब्जॉर्ब द सनलाइट यूजिंग कार्बन डाइऑक्साइड एंड वाटर मोलिक्यूल दे विल फॉर्म देयर ओन न्यूट्रिशन इन फॉर्म ऑफ मोलिक्यूल ऑफ शुगर कॉल ग्लूकोज आर कॉल्ड ऑटोट्रॉपिक. ओके, सो ऑटोट्रॉपिक न्यूट्रिशन वी कैन डिस्क्राइब लाइक दिस बाय द प्रोसेस ऑफ फोटोसिंथेसिस. Now, whenever in biology you want to know the meaning of any term, just break down the term. Photosynthesis. Break it down into two words. Photo alag, synthesis alag. Photo is used specially for photons of light. Synthesis mane to join or to be made. माने सिंथेसिस इज अ प्रोसेस इन विच फोटोन्स ऑफ लाइट आर यूज टू मेक सम स्पेसिफिक प्रोडक्ट. ओके, सो व्हाट द थिंग्स वी मीन्स ग्रीन प्लांट यूज दैट आर कार्बन डाइऑक्साइड प्लस मोलिक्यूल ऑफ वाटर एंड दे विल फॉर्म C6H12O6 दैट इज glucose molecule in presence of photons of sunlight or using photons of sunlight. So this process is called photosynthesis. Ab photosynthesis ki process mein raw materials kaun se ho gaye, to carbon dioxide, water molecule, sunlight and the specific special organelle present in plant body that is chloroplast. तो भाई यहाँ पर क्लोरोफिल या तो क्लोरोप्लास्ट का रोल क्या है. सो इन द लिविंग ऑर्गेनिजम्स बॉडी एज आई टोल्ड यू दैट वी हैव टू ब्रॉड कैटेगरीज ऑफ ऑर्गेनिज्म लिविंग ऑर्गेनिज्म में प्लांट बॉडी एंड एनिमल बॉडी और उसके अलावा बाकी तीन है बैक्टीरिया फंजाई और प्रोटिस्टा. वी ऑल आर हैविंग वन स्पेसिफिक ऑर्गेनल कॉल्ड प्लास्टिड्स. आप लोग ये चीज़ क्लास नाइन्थ में ऑलरेडी पढ़ चुके हो एंड थ्री काइंड ऑफ प्लास्टिड्स आर देयर क्लोरोप्लास्ट क्रोमोप्लास्ट एंड ल्यूकोप्लास्ट. तो ये जो क्लोरोप्लास्ट है हु इज़ हैविंग एबिलिटी टू एब्जॉर्ब वन स्पेसिफिक वेवलेंथ ऑफ सनलाइट मीन्स ग्रीन कलर फोटोन ऑफ लाइट. वैसे सनलाइट में से भी तो सिर्फ वाइट कलर ही प्रोड्यूस होता है, वाइट कलर लाइट इज ओनली गेटिंग प्रोड्यूस, बट वी मस्ट हैव एन आइडिया दैट इन फिजिक्स यू हैव दिस चैप्टर in that you people would be very much clear about the thing what I want to tell you that the photon of light from the sun to earth जो आता है वो तो एक पूरा ही वाइट लाइट का ही एक रे है, बट इट इज़ मेड अप ऑफ सो मैनी डिफरेंट काइंड ऑफ फ्रेगमेंट ऑफ डिफरेंट डिफरेंट वेवलेंथ. उसमें 10 नैनोमीटर भी हो सकता है, 30 नैनोमीटर भी हो सकता है, अप टू थाउजेंड्स ऑफ नैनोमीटर और मिलीमीटर किलोमीटर, क्योंकि डिस्टेंस बहुत बड़ा है सन और अर्थ के बीच में. तो ये जो भी छोटे छोटे फ्रेगमेंट है वो हर एक फ्रेगमेंट इज़ अ फोटोन ऑफ लाइट और मतलब बहुत सारे फोटोन से बना है और हर एक फ्रेगमेंट जब टूटता है तो वो अपनी वेवलेंथ के हिसाब से एक स्पेसिफिक
लाइट का कलर प्रोड्यूस करता है, जो रेनबो प्रोड्यूस करता है, तो वो एक्चुअली क्या है, इट्स द स्प्लिटिंग ऑफ लाइट। सन रेस का स्प्लिटिंग होता है अलग अलग वेवलेंथ में, और उसका जो वेवलेंथ होता है उसके हिसाब से कलर वी कैन सी। तो ये जो ग्रीन कलर का वेवलेंथ है दैट वी पीपल आर नॉट एबल टू एब्जॉर्ब, प्लांट्स आर एबल टू एब्जॉर्ब बिकॉज ऑफ द प्रेजेंस ऑफ क्लोरोप्लास्ट, जबकि हमारे पास है ल्यूकोप्लास्ट, WBC जिसको हम बोलते हैं, एंड द फ्लावर्स या तो फिर वो सारे ऑर्गेनिज्म जो अलग अलग कलर प्रोड्यूस करते हैं, दे आर हैविंग क्रोमोप्लास्ट। ओके, सो बिकॉज ऑफ द प्रेजेंस ऑफ क्लोरोफिल या तो क्लोरोप्लास्ट, दे आर हैविंग एबिलिटी टू एब्जॉर्ब द ग्रीन वेवलेंथ ऑफ द सनलाइट, एंड दैट इज वाई दे आर एबल फॉर फोटोसिंथेसिस, ऑटोट्रॉपिक मोड ऑफ नरिशमेंट। ओके, तो इसके साथ हमने सेकेंड क्वेश्चन क्लियर कर लिया, व्हाट इज फोटोसिंथेसिस और व्हाट आर द रॉ मटेरियल्स ऑफ फोटोसिंथेसिस, व्हाई ओनली प्लांट्स आर ऑटोट्रॉपिक इन नेचर। तो ये सारे क्वेश्चन को आपको सेम इसी वे में लिख सकते हो आप लोग। के दूसरा मोड है हेटरोट्रॉपिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन, मीन्स द सॉरी फॉर दिस माई बेबी इज हियर। सो हेटरोट्रॉपिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन इज अ न्यूट्रिशन इन विच ऑल दोज ऑर्गेनिजम्स आर इंक्लूडेड हु आर हैविंग डिपेंडेंसी ऑन अदर। वो अदर कौन हो गया, ऑटोट्रॉपिक जो कि प्रोड्यूसर है, मीन्स वी ऑल आर ऑल दोज ऑर्गेनिजम्स हु आर नॉट हैविंग मोड ऑफ सेल्फ नरिशमेंट। ऑटोट्रॉपिक नहीं है, फोटोसिंथेटिक नहीं है, दिस ऑल ऑर्गेनिजम्स आर डिपेंडेंट ऑन प्लांट्स और अदर ऑर्गेनिज्म फॉर द मोड ऑफ न्यूट्रिशन, सो दोज आर कॉल्ड हेटरोट्रॉपिक। एंड इन हेटरोट्रॉपिक न्यूट्रिशन वी हैव डिफरेंट कैटेगरीज, सो लेट अस सी दोज। लेट मी इरेज दिस फर्स्ट। सो हेटरोट्रॉपिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन मीन्स डिपेंडेंट ऑन प्लांट्स इन विच कम्स होलोजोइक सेप्रोफाइटिक सिम्बायोटिक पैरासाइटिक। ओके, जस्ट अ मिनट, लेट मी टेक वाटर फर्स्ट। सो टाइप्स ऑफ हेटरोट्रॉपिक न्यूट्रिशन, ऑल द डिपेंडेंट ऑर्गेनिज्म एंड दे आर हैविंग दिस मेनी टाइप्स, होलोजोइक सेप्रोफाइटिक सिम्बायोटिक एंड पैरासाइटिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन। होलोजोइक न्यूट्रिशन आर द न्यूट्रिशन मोड इन विच ऑल दोज ऑर्गेनिजम्स आर इंक्लूडेड हु आर टिथ बैरिंग एनिमल्स और कार्निवोरस, सारे के सारे ओमनीवोरस, दे ऑल आर इन होलोजोइक मोड ऑफ न्यूट्रिशन। ओके, अमीबा का न्यूट्रिशन भी हम लोग होलोजोइक में ही लेंगे, उसका एक स्पेसिफिक पूरा क्वेश्चन ही हमको पढ़ना है, द मोड ऑफ न्यूट्रिशन ऑफ अमीबा और अमोइबा। सेकेंड इज सेप्रोफाइटिक। सेप्रोफाइटिक इज दोज ऑर्गेनिज्म हु फेड ऑन डेड एंड डिकेइंग मैटर, मतलब जो चीज़ों को स्पॉइलेज होता है, द डेड बॉडीज ऑफ प्लांट और ऑर्गेनिज्म, उसको डीके कर करके उसमें से डिकम्पोज करते हैं। जैसे इन द बिगिनिंग ओनली आई टोल्ड यू दैट ग्लूकोज इज मेड अप ऑफ कार्बन हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन, तो ये ग्लूकोज जब टूटेगा तो रिलीज क्या होगा, वही जिससे वो बना है, कार्बन हाइड्रोजन ऑक्सीजन। तो किसी की प्लांट बॉडी को उसको डीके कर करके उसमें से ये कार्बन हाइड्रोजन ऑक्सीजन रिमूव करना, दिस प्रोसेस इज कॉल्ड सेप्रोफाइटिज्म, डिकम्पोजिंग भी बोलते हैं हम इसको। ऑल द माइक्रो ऑर्गेनिज्म बैक्टीरिया एंड फंजाई कम्स इन सेप्रोफाइटिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन। सिम्बायोटिक। सिम्बायोटिक रिलेशनशिप इज अ रिलेशनशिप इन विच टू ऑर्गेनिजम्स हैव म्यूचुअलिज्म, मीन्स म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग के साथ रहते एक दूसरे के साथ, बोथ आर हैविंग सम डिपेंडेंसी ऑन ईच अदर फॉर एनी काइंड ऑफ रिक्वायरमेंट। जैसे किसी की रिक्वायरमेंट होती है शेल्टर की और दूसरे की होती है न्यूट्रिशन की। एग्जाम्पल के तौर पर वी कैन टेक फंजाई, एंड फंजाई इज हैविंग अ सिम्बायोटिक रिलेशनशिप विद एल्गी एंड लाइकन एज वेल एज समटाइम्स विद सम हायर प्लांट्स विच इज कॉल्ड माइकोराइजा। मतलब इसके रूट नोड्यूल्स पर प्लांट जो प्लांट का रूट नोड्यूल है या तो रूट है उसके ऊपर फंजाई का ग्रोथ हो जाता है। सो फंजाई वुड बी हैविंग अ न्यूट्रिशन फ्रॉम दैट प्लांट एज वेल एज सम डिकम्पोजिंग वॉट एवर द प्रोडक्ट्स आर रिलीजिंग दैट प्लांट विल यूज एज इट्स ओन न्यूट्रिएंट रिक्वायरमेंट्स। ओके, सेम वे वन अदर बैक्टीरिया कॉल्ड एजिटोबैक्टर
which is nitrogen fixing bacteria. It is also having symbiotic relationship with legume plant, that I will show you. This thing you people must have learnt in the nitrogen cycle. So suppose this is one plant, and here what the plant we will take, that will be definitely legume plant only. See, this legume plants means the plants who are having root nodules on their root. These are the root nodules. एग्जाम्पल के तौर पर वी कैन टेक पी प्लांट, ग्राम प्लांट, ओके. एंड ऑन दिस रूट नोड्यूल दिस एजेटोबैक्टर बैक्टीरिया गेट्स डिपोजिटेड एज द शेल्टर, ओके. तो एजिटोबैक्टर का अपना रिक्वायरमेंट है शेल्टर का, वो फुलफिल हो जाता है. एंड दिस एजिटोबैक्टर इज हैविंग एबिलिटी टू सॉरी फॉर दिस, मुझे कब से नड़ रहा है. तो क्या होता है, नाइट्रोजन गैस का मेन सोर्स है, इट इज़ द लाइटनिंग, बिजली जो कड़कती है. सो व्हेन लाइटनिंग में बिजली में जब नाइट्रोजन रिलीज होता है प्लांट, और वी आर नॉट एबल टू डायरेक्टली अब्जॉर्ब दैट नाइट्रोजन, सो दिस एजिटोबैक्टर विल फिक्स दिस नाइट्रोजन इनटू सॉइल. फिक्स कर देता है सॉइल में. सो द प्लांट बाय द प्रोसेस ऑफ इट्स एब्जॉर्प्शन, जो वो ऑस्मोसिस से पानी के मॉलिक्यूल को और न्यूट्रिशन को सक करता है, फ्रॉम ऑफ दैट मिनरल्स में वो नाइट्रोजन भी अपनी रिक्वायरमेंट को फुलफिल कर लेता है. व्हेन वी विल ईट दैट प्लांट, तो हमारे भी नाइट्रोजन रिक्वायरमेंट, जो भी उसके प्रोडक्ट है अमोनिया एंड ऑल, हम भी उसको फुलफिल कर लेते हैं. सो इन शॉर्ट द एजिटोबैक्टर इज फुलफिलिंग नाइट्रोजन रिक्वायरमेंट ऑफ द प्लांट, एंड द प्लांट इज फुलफिलिंग शेल्टर रिक्वायरमेंट ऑफ एजिटोबैक्टर, मतलब दोनों को ही फायदा है. तो इस टाइप की रिलेशनशिप को बोलते हैं सिम्बायोटिक रिलेशनशिप. पैरासाइटिक आर ऑल द पैथोजेंस, मीन्स डिसीज क्रिएटिंग ऑर्गेनिज्म. इसमें भी ऑल बैक्टीरिया कैन कम, प्रोटिस्ट भी है, सॉरी प्रोटिस्टा एंड फंजाई, ऑल दोज हु आर रिस्पॉन्सिबल फॉर सो मैनी डिसीजेज इन साइड ऑफ अस, हमारी बॉडी में आते हैं, हमारे अंदर से न्यूट्रिशन को लेते और हमको डिसीज देते हैं. मीन्स ये कोई सिम्बायोटिक रिलेशनशिप नहीं है, बिकॉज दिस ऑर्गेनिजम्स आर गेटिंग बेनिफिट्स ऑफ न्यूट्रिशन फ्रॉम अस, हम होस्ट हैं उनके और वो हमारे अंदर से न्यूट्रिशन को लेते पर हमें कोई बेनिफिट नहीं देते, उल्टा नुकसान देते डिसीज क्रिएट करके. तो वो हुए पैरासाइट. तो दिस इज द मोड ऑफ न्यूट्रिशन. दिस क्वेश्चन कुड बी आस्क लाइक एक्सप्लेन टाइप्स ऑफ न्यूट्रिशन और मोड ऑफ न्यूट्रिशन, 2 मार्क्स में पूछ सकते हैं. ऑलरेडी राइटअप रेडी है, यू पीपल कैन कंसिडर दिस ऑल्सो. ओके, थैंक यू वेरी मच फॉर वॉचिंग.